आप जाएं किसी बाहर के मुल्क में, अपने मुल्क के वकार देखें, क्या हमारा मुल्क, हमारा मजहब इसका बोले हमारी बाहर इज्जत नहीं है, हाँ, इज्जत नहीं है भाई। एक कुत्ते के इंडियन से ज्यादा। आप इंडियन से ज्यादा बोल रहे हो, कुत्ते से भी कम है हम लोग। ये बात अच्छा, उनकी ज्यादा हमसे। मैं 14 साल अरबों में रह के आया हूँ मेरे दोस्त। अच्छा, ये हमारा मुल्क है। ये बातें बताई नहीं जाती। अच्छा।